नमस्कार प्रिय मित्रों, ये देखो ऑपरेटर की लाइफ कितनी हार्ड वर्किंग और टफ है। कैसे कैसे काम करने पड़ते हैं अपनी लाइफ में। ये जो है ऑपरेटर भाई है, ये जो है ब्रेकर को जोड़ रहे और पिन पे जो है हैमर की मार रहे हैं। हाँ जी, ये देखो, ये जो हमारी है JS की 215 और हुंडई की 215 है। ये रोड वर्क चला हुआ है बाजारों में, ये देख लो। ये देखो कितनी कड़ी मेहनत कर रहे हैं ऑपरेटर भाई। बहुत ही ज्यादा हार्ड वर्किंग काम।